सांझ लगी तो 6 बजे नहीं पावा तो इसमें काका दे दे काट का काका भी ले जाओ नहीं किसी को दे मंगवा दूंगी शाम में तुम चक्कर लग दो और तुम जा भागा चलती उन्हें भेज देना मेरे कोई नहीं जानता है पुराना नहीं बैठ तो जाओ नहीं अपने जगह तो ये मेरा देख पर जाएगी नहीं फिर क्यों गया बैठो मेरा प्लेट रख दूंगी बड़ी दादा मेरा कैंची बैठ चुप हो बैठे थे तो देखिए कैंची में बस उठ गई पड़ी ना तो क्या करना पड़ता है तो ऊपर से यानी पड़ेगी देखा और सूट कहाँ से लगे हैं और एक बात और भाभी दी इस यू जंपर है तो भी लाएंगे हां प्लीज पे यार आएंगे यू जंपर है नहीं इस किया ना लाएंगे काम हां टैग का गंदे से बोल लो दिया साइड में टैग का और मेरे से दे देगा उसमें हां ठीक है वो संभालेंगे ना सही बात सुनो वो ठीक है इसमें के फिर है हां सामान बनाओ ऐसी बात का मरे ना पड़ा अच्छा और छापे वहां पर ये चीजें आप लोगों को नहीं दे रहा ये पिछले साल में वो करना नहीं और पहनवा नहीं ठीक है कौन से ये कपड़े मस्त टी शर्ट ठीक ले रखे सब 30 में 1500 दे हो मिंडी पड़ी पेट ना सांस नहीं आता देख लिखा बोलने ना ये बुआ है इसमें आई जाए से नहीं यू या ना की चेक कर ली ना की खेत एरिया में खेत में जाका है मैं फिर अपने नंबर ले तो लेगा जाऊंगा कोठी ले आऊंगा अच्छा खेत में फिरका है खेत में फिरका है खेत में बैठा जाऊं खेत में कितनी बुला लिए फिर आ जाइए इसे यार सब तो देखी जदी की स्कूटी पकड़ा खड़ी बग जाए